कारवंडल अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम मौजूद हैं जर्मनी के शहर मिटन वाल्ड में एक माउंटेन है जिसका नाम है कारवंडल शपित्सा ये पहाड़ अपनी खूबसूरती के लिहाज से बहुत मशहूर है और अगर इसको ये कहा जाए कि ये उतना ख़तरनाक भी है तो ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा मिटन माल का ये एरिया अपनी हसीन वादियों में ये जगह अपनी खूबसूरत फ़िज़ा ऊंचे पहाड़ों और कुदरती सुकून के लिए बहुत मशहूर है जिंदगी भी बिल्कुल एक पहाड़ी रास्ते की तरह है कभी आसान डलवाने मिलती हैं तो कभी मुश्किल चढ़ाएंगे लेकिन जैसे पहाड़ पर चढ़ने के बाद हमें नीचे का शानदार मंजर देखने को मिलता है वैसे ही जिंदगी में मुख्तलफ जगह पर सब्र और तहमल के बाद सकून और खुशी मिलती है व्लॉग में मैं आपको दिखाऊंगा ये हसीन कुदरती मनाजर बहते झरने परिंदों की आवाज़ें और वो सुकून जो सिर्फ पहाड़ों में मिलता है ये सिर्फ एक हाइक नहीं है बल्कि एक जिंदगी का सफर भी है चलें मेरे साथ इस खूबसूरत सफर का आगाज करते हैं सुबह होते ही हमने अपने सफर का आगाज अपनी हाइकिंग का आगाज मिटनवाल के एक पार्किंग एरिया से किया जो कि कारबन रिछ के बिल्कुल साथ था हमने यहाँ पर रुककर अपना मैप को देखा जो रूट हम ले रहे थे वो किस तरह किस तरफ से जा रहा था नॉर्मली हमारे पास जीपीएस रूट था लेकिन फिर भी हमने एहतियातन उसको एक दफा अच्छे से सली से पढ़ा और देखा हम आज इस माउंटेन पर जा रहे हैं इसकी जो हाइट है वो 2322 मीटर है ये पहाड़ अपनी कुदरती कुदरती खूबसूरती जंगली हयात और दिलकश रास्तों के लिए मशहूर है हमारा सफ़र एक छोटे से देहात से शुरू हुआ जहां से घने जंगलात का रास्ता ऊपर की तरफ जाता था कुछ देर सफ़र करने के बाद हम एक ऐसी जगह पर पहुंचे जहां पर आपको वो नीचे मिटन वाल का सिटी नज़र आ रहा था और एक साइड से धूप पड़ रही थी और बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत दिलकश नज़ारा देखने को मिल रहा था यहाँ पर खुली खुली हवा थी ठंडी ठंडी सुबह की हवा जो थी वो आपको दिल सुकून देती है आपको फ्रेश करती है और एक ऐसा एहसास देती है जो आप नीचे सिटीज़ के अंदर रहते हुए अपने घरों के अंदर रहते हुए बिल्कुल भी महसूस नहीं कर सकते ये एहसास एक ऐसा एहसास एसा है कि जो आपकी थकावट को आपके माइंड को बिल्कुल रिलैक्स कर देता है आप बड़े पुरजोश तरीके से चलते हुए हिम्मत करते हुए अपने सफर को मज़ीद आगे की तरफ बढ़ाते हैं आपको थकावट का एहसास नहीं होता आप अपने आप में अपने दिल में एक खुशी महसूस कर रहे होते हैं जितना आप आगे जाते हैं आपके दिल को उतना ही ज़्यादा सुकून मिलता जाता है खुले मैदान पहाड़ों की ग्रीनरी आपको बहुत ज़्यादा सुकून देती है और परिंदों की आवाज़ बहुत ज़्यादा रिलैक्स करती है और ये वो एहसास होता है जो इंसान ऊपर जाने के बाद महसूस करता है साहब, हमने वो वहाँ ऊपर जाना है और अगर हम नीचे चले गए तो? फिर भी ऊपर ही जाना है <laughs> हम आगे बढ़ रहे हैं और साथ में जैसे जैसे सूरज की रोशनी ऊपर आ रही है और मिटन माल के सिटी पर पड़ रही है और उसके सामने जो दूसरी साइड पर माउंटेन हैं उन पर पड़ रही है तो ये जो नज़ारा है इतनी हाइट पर आकर इसको देखना इससे लुत्फानंदोज होना ये बहुत ही कमाल का है हम जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं और इस नज़ारे को इस सरसब्ज वादियों को देख रहे हैं और इससे भी लुफ़ानंदोज तो हो रहे हैं और एक ऐसा सुकून है कि शायद मैं उनको लफ्जों में ब्याह नहीं कर सकता कुछ देर मजीद चलने के बाद हम इस वक्त पहाड़ की दूसरी साइड पर आ चुके हैं और इस तरफ से सूरज की रोशनी डायरेक्ट हम पर आ रही है थोड़ा सा मज़ीद चलने के बाद ये सरसब्ज पहाड़ ख़त्म हो जाएगा और आगे पथरीला पत्थरों वाला रास्ता सारा वो जो हम तय कर ऊपर कर जाएंगे। हमें इस वक्त चलते हुए तकरीबन टू आवर हो चुके हैं और हम इस वक्त पहुंच रहे हैं अपने पहले स्टॉप पर और यहाँ पर एक हट है एक रेस्टोरेंट है पहाड़ के ऊपर जिसकी हाइट है 1645 मीटर हम थोड़ी देर यहाँ पर रुकेंगे कुछ खाएंगे कॉफ़ी पियेंगे केक खाएंगे और थोड़ा बहुत नाश्ता करेंगे और उसके बाद फिर हम आगे अपनी जो लास्ट माउंटेंस हैं उनकी तरफ आगे ऊपर को जाना शुरू हो जाएंगे। यहाँ तक आते हुए हमें तकरीबन टू आवर लगे हैं और उसके बाद हम मज़ीद आगे हमारा थ्री आवर का टूर बाकी है अभी अभी हम यहाँ बैठ के थोड़ा सा टूस टूब करेंगे जो नाश्ता करेंगे उसके बाद फिर हम आगे अपना माउंटेन की तरफ जान यहाँ से व्यू चेक करें लें इट्स ब्यूटीफुल और यहाँ पर बैठ के आप नाश्ता करते हैं कुछ खाते हैं या आगे रिलैक्स होते हैं तो यकीन करें कि आपकी जितनी टेंशनस होती हैं जो आप नीचे सिटीज़ में अपने घरों में या अपनी लाइफ में या दूसरे प्रॉब्लम्स होते हैं वो आधे आपके यहाँ पे आके सॉल्व हो जाते हैं यानी कि इतना रिलैक्स और सुकून मिलता है नेचर को देखते हुए और मैं आपको इस बात का सजेस्ट करूंगा कि आप लाजमी अपना जो है अपने आप की लाइफ से थोड़ा सा टाइम निकालें और थोड़ा सा टाइम निकाल के इस चीज़ को लाजमी इंजॉय करें ये आपकी ज़िंदगी का हिस्सा है अगर तो आपकी सेहत है तो काम का होता रहेगा अगर आपकी सेहत नहीं है तो ये दुनियादारी ये काम रिश्तेदार बीवी बच्चे माँ बाप किसी चीज़ के काम की नहीं है ठीक है लेकिन आप लाजमी अपने आप को इस क़दर इतना सा करें कि आपकी सेहत अच्छी रहे अपनी ख़ुराक को थोड़ा सा मेंटेन लाजमी रखें उसमें ये नहीं है कि आपने हमेशा हेल्दी फूड ही खाना है जिस तरह बादाम, अखरोट पिस्ते और इस तरह की चीज़ें और रेस्टोरेंट में जा के कढ़ाइयाँ खानी हैं ये हेल्दी ये नहीं चीज़ हेल्दी चीज़ ये है कि एक मुनासब मकदार में खाना और एक टाइम पे खाना जैसे कि सोने से दो से तीन घंटे पहले अपनी आदत बना लें कि लाजमी थोड़ा सा खाएँ और हल्का खाएँ रात को खाते वक़्त सोते वक्त और अगर आप सोने से पहले एक दो पिज़्ज़ा खा के एक आधा डोनर खा के या एक मग कढ़ाई का खा के लेट जाएंगे तो आई <laughs> थिंक वो वो हेल्दी नहीं है ये मेन चीज़ हेल्दी है और उसके बाद अपनी लाइफ में यूरोप में रहते हुए यूरोप में रहते हुए अपनी लाइफ के लिहाज से अपनी लाइफ में रोज़मर ज़िंदगी में हफ्ते में कम से कम दो दफ़ा लाजमी अच्छी स्पोर्ट करें और अगर हाइक करते हैं मंथ में दो दफ़ा और दो दफ़ा वैसे आप हल्की फुल्की स्पोर्ट करते हैं तो वेलन वैल गुड वाक को अपना मामूल बनाएं खाने के बाद अब थोड़ी देर के बाद हम इधर से उठ के हमारी पहली जो पीक है वो यहाँ पर है इधर जाएंगे और उसके बाद इन माउंटेन्स के ऊपर से होते हुए हम अपना जो नेक्स्ट जो मेन कार वलिश पिज्जा का जो स्टेशन है वहाँ पर जाएंगे और उसके बाद फिर हम उधर से ही होते हुए नीचे की तरफ उतरेंगे आज की इस हाइक में मेरा आपको यही सबक है कि जो अभी मैंने आपको बातें बताई हैं जैसे ही हम हट से निकले हैं तो ग्रीनरी जो थी वो ख़त्म हो गई जंगलात ख़त्म हो गए और आगे जितना भी रास्ता था वो सारा पथरीले का पथरीला है पत्थरों के ऊपर से और एकदम से काफ़ी ज़्यादा आपको स्टीप भी मिलता है आपको ज़्यादा एलिवेशन करना पड़ता है इस रास्ते पे जैसे कि आप खुद भी देख सकते हैं और यहाँ पर आगे सारा रास्ता जो है वो पत्थरों के ऊपर है और पत्थर भी वो है जो ऊपर से गिरे हुए हैं और उनके ऊपर से चलकर जाना काफी स्लिपी है यानी कि आपका पाँव जो है वो स्लिप होता है आपका जोर ज्यादा लगता है जी आ... शकील भाई आज तो हालत से अच्छा क्योंकि टेम्परेचर हमें बहुत अच्छा मिल गया नियरली दिन के वक्त जो है अठारह उन्नीस बीस टेम्परेचर होगा और मौसम बहुत अच्छा मिला है और रास्ता भी जो है वो अब तक बहुत चैलेंजिंग नहीं था ऐसा ही चलता रहा तो आज की हाइक तो बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी तो थैंक यू आई थिंक हमें डेढ़ घंटा मैक्सिमम लग जाएगा और आई होप और हम पहुंच जाएंगे दोस्त हैं आप के लिए यही है कि आ, बिस्तर से निकल के ही काम बनेगा और जब बिस्तर से निकल आएंगे तो फिर आ, जो है रास्ते खुद ही खुलते चले जाएंगे हिम्मत बढ़ती चली जाएगी तो सोफ़ा बिस्तर और मोबाइल को बिल्कुल <laughs> तो। ऐसे ही है बिल्कुल ऐसे ही है और लाजमी भी नहीं है कि इंसान निकले तो लाजमी सर कर ले उसको किसी चीज़ को इंसान अपनी हदूद को भी जज करता है और अगर वापस आना पड़े इंसान वापस भी आ सकता है नेक्स्ट ट्राई कर सकता है चलिए इसी सबक के साथ हम अपनी ये वाली हाइट जो है वो कंप्लीट करते हैं तक़रीबन वन एंड हाफ आवर मोर बस पहुँचने वाले हैं जैसे वो सामने नजर आ रहे हैं है। और उसके बाद फिर ऊपर जाकर आपको ऊपर का जो व्यू है वो दिखाते हैं। जैसे ही हम तकरीबन तो 45 मिनट चलने के बाद यहाँ पर ऊपर पहुँचे हैं थोड़ा सा और यहाँ पर जो एलिवेशन है वो 1900 से ऊपर है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा व्यू आपको देखने को मिल रहा है बादल हैं पहाड़ उससे ऊपर है बादल काफ़ी नीचे हैं ठंडी ठंडी हवा और बहुत कुछ कौन पहाड़ की चोटी पे खड़ा मैं सामने बादल हैं जैसे पापों का सिलसिला ये बादल ये पहाड़ और ये हवा की सरगोश है दिल को ले जाती हैं किसी और ही दुनिया की राह में बादल भी जैसे जो कर सलाम करते हैं सामने बातें है नीचे ही ऐसे है जैसे दोनों हम इस जो यहाँ का फूनल है हम उसमें आए और इस टोनल के ज़रिए हम तकरीबन एक किलोमीटर नहीं सॉरी या एक किलोमीटर अंदर से होते हुए जो इसका दूसरा पॉइंट है हम उस पर जाकर निकलेंगे और वहाँ से होते हुए हम जो अपनी दूसरी जो पीक्स हैं दूसरी हा जो इनकी टॉप्स हैं तीन चार हम ऊपर जाएंगे और उसके बाद हम नीचे जाएंगे नॉर्मली हम ऊपर से भी जा सकते थे लेकिन ऊपर से जाने की बजाय हमने इसके नीचे से जाना जो है वो मुनासिब समझा है, है कि एक अलग चीज़ जो है वो अलग व्यू हमें देखने को मिल जाता है I'll chat okay. I don't ever yeah. slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fake is If you want to play tough, you want to hate this. देने के बाद हम अपनी नेक्स्ट जो माउंटेन है कार वर्श पिज्ज़ा जो हमारा मेन टारगेट था हम उसकी तरफ जा रहे हैं मौसम काफ़ी ख़राब हो चुका है बादलों की वजह से हम ज़्यादा दूर तक देख नहीं पा रहे और हम ट्राई करते हैं कि हम पहले उस पिज्ज़ा तक जाएं जो हमारी मेन जो पॉइंट है हमारा जो हमारा टारगेट था उसके बाद हम देखेंगे कि हम अगली जो दो या तीन आ, हमारी लिस्ट में शामिल थी हम उस पर जाएं या ना जाएं या हम यहाँ से वापस नीचे की तरफ चले लेट्स सी आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे जाकर क्या मौसम हमें मिलता है यहाँ पर ऊपर आकर इस वक्त जो भी आपको तो नज़र आ रहा है शायद वो मुकम्मल नहीं है क्यों? कि जहाँ पर ओरिजिनली ऊपर आकर जब जो सुकून जो रिलैक्सेशन आप फील करते हैं या जो आपको महसूस होता है वो आप कैमरे में सिर्फ नहीं दिखा सकते हम आपको पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हर चीज़ प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से दिखाएं लेकिन इस रियली पीसफुल आप जब यहाँ पर ऊपर पहुँचते हैं ऊपर पहुँचने के बाद आपको जो सुकून मिलता है वो एक अलग किस्म का है आप पाँच घंटे छः घंटे हाई करके ऊपर आते हैं लेकिन यहाँ पर ऊपर पहुँचने के बाद आप बिल्कुल खुद को रिलैक्स फील करते हैं आपकी थकावट बिल्कुल दूर हो जाती है यहाँ पर आकर जो फ्रेश एयर आपको मिलती है और ख़ूबसूरत व्यू देखने को मिलता है आप वहाँ पर ऊपर बैठते हैं वन आवर टू आवर या आधा घंटा दस मिनट ये बहुत ही अच्छी लम्हा में से एक है चलें आए अब हम नीचे की तरफ चलते हैं और क्योंकि हमें जाते हुए भी, भी थ्री आवर लग जाएंगे मौसम का कोई पता नहीं है तो इन हम अपनी नेक्स्ट हाइक में बहुत जल्द मिलते हैं खुदाफेज़ पहाड़ों की राहों पर चलता हूँ मैं हवा के तरानों में खो जाता हूँ मैं कभी पथरीला कभी सब्ज ये सफ़र हर मोड़ पे छुपा है कुदरत का हमर कदमों के निशान रह जाते हैं पीछे लेकिन दिल को सुकून मिलता है आगे बुलंदियों की तलब ले आई मुझे यहाँ जहाँ बादल भी करीब आके हम कलाम हों हाइकिंग का सफ़र है रूह की परवाज़ पहाड़ों के बीच मिलता है दिल को साज